हेलो दोस्तों, मेरा नाम निलेश कुमार दोस्तों। यार आज के मिनी ब्लॉग में आप लोगों को फिर से स्वागत है। आज हम यहाँ पे ड्रेसिंग कर रहे हैं और यहाँ पे हमारा मतलब हम 5 दिन हो गए जो ड्रेसिंग चालू है हमारा। तो भाई ये एक नया ब्लॉग है, मतलब इसको आप कटिंग करने के बाद इसको सीधा ट्रांसफ़र कर देंगे उदयपुर। तो दोस्तों आप लोग तो वीडियो देखते हो पर सब्सक्राइब नहीं करते, और भाई सभी भाई से निवेदन है कि प्लीज़ भाई आप लोग सब्सक्राइब करो। बहुत आप लोग सब्सक्राइब करते हो, सपोर्ट करते हो तो अच्छा लगता है हमको, और वीडियो बनाने का मन भी करता है। तो प्लीज़ भाई आप लोग सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों मेरे को तो जानते होंगे, यदि नहीं जानते होंगे तो मेरे यूट्यूब चैनल में चले जाना। मेरे यूट्यूब चैनल में मेरे सारे वीडियो मिलेंगे। तो मिलते हैं आपके लिए काफ़ी। तो भाई अपने भाई को सपोर्ट करो और सब्सक्राइब करो। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में।